नमस्कार। आजकल जो है वो सर्दी खांसी जुकाम की जो है समस्या हो रही है। ये मौसम के बदलाव के कारण हो रहा है, तो इसमें जो है कफ की ज्यादा समस्या आ रही है। तो इसमें क्या करें कि आप शाम को जो है दूध का जब सेवन करते हैं तो हल्दी का प्रयोग करें। 1 चम्मच का चौथाई हिस्सा जो है डेली दूध में डालकर सेवन करें। उससे जो है आपके जो कफ बन रहा है वो खत्म हो जाएगा। और साथ में अगर आपको जुकाम ज्यादा लगा हुआ है, आप दूध नहीं पी सकते हैं, तो आप जो है गुनगुने पानी के साथ जो है हल्दी का सेवन कर सकते हैं। हल्दी जो है एंटीबायोटिक होती है, वो कफ को सुखाने का काम करती है। और अगर आपको जो है अंदरूनी चोट लगी हुई है तो उसको भी वो सही करने का काम करती है। तो इसीलिए आप हल्दी में जो है दूध का सेवन कर सकते हैं।